हेलो गाइस, तो ये देखिए, ये संतोष ब्रांड के दो स्पीकर हैं, थ्री वे। और ये हमारा ZK-TB21 क्लैश डी बोर्ड है, जिसमें 50 वाट के दो स्पीकर और 100 वाट्स के एक सबवूफर इस्तेमाल कर सकते हैं। और यहाँ पर फ्रीक्वेंसी दी हुई है सबवूफर के वॉल्यूम है। यहाँ पर ट्रेबल है, लेफ़्ट राइट, और बेस के लिए है। और ये मेन वॉल्यूम है जिसमें पॉज और रिज्यूम करने का बटन दिया हुआ है। और स्पीकर दिखाते हैं आपको। देखिए, ये थ्री वे स्पीकर है और स्पीकर की क्वालिटी काफ़ी अच्छी है। और अभी इसका साउंड टेस्ट हम करने वाले हैं NCS म्यूज़िक से। देखिए, YouTube पर ऐड आ रही है। लाउड हो गया है। अभी 70% पर वॉल्यूम हमने कर दिया है, क्योंकि 100% बर्दाश्त नहीं हो रहा है। साउंड बहुत ज़्यादा लाउड हो जा रहा है। लेकिन यहाँ से ट्रेबल कम करते हैं, यहाँ से बेस भी आप कम कर सकते हैं। यहाँ से बेस हमने फुल कर दिया, ट्रेबल कम कर दिया, इसका वॉल्यूम बढ़ा दिया। म्यूज़िक चेंज करते हैं। अब फिर म्यूज़िक चेंज करते हैं। साउंड काफ़ी ज़बरदस्त आ रहा है। अभी 70% का वॉल्यूम है। अब फिर वॉल्यूम चेंज कर, म्यूज़िक चेंज की, फिर रिदम। डीप बेस के लिए यही सबसे ज़्यादा बेस्ट है। 90% का वॉल्यूम है। और इसमें से मेन वॉल्यूम और मोबाइल का
दोनों अपनी जगह छोड़ रहे हैं। साउंड काफ़ी ज़बरदस्त आ रहा है। अभी हम फ्रीक्वेंसी पर जाएंगे। देख लीजिए आप लोग, अभी हम फ्रीक्वेंसी पे जा रहे हैं। फ्रीक्वेंसी से इतना कुछ समझ में नहीं आ रहा है, तो अभी कुछ और बजा रहे हैं। No stopping us. Fly without boarding pass. Couldn't catch me, I'll be moving fast. Call me a shooting star. Let 'em know who you are. Flying up in a bar. Wish on a star. Time to show 'em who's in charge. अब दूसरा कुछ बजाएंगे। रोज मेहनत करो और अपने पैरों पर खड़े होकर दिखाओ। इंस्टॉल नाउ पे क्लिक करो और अभी सीखो ऐप डाउनलोड करो। This is a test of the Silicon sound system. Please disengage all equalization media. Let all buffers flow naturally. All test data will be in cycles, starting from 360 cycles down to 10 cycles. Test will begin in 5, 4, 3, 2, 1. 360, 350, 340. 330, 320, 310, 300 cycles, 290, 280, 270, 260, 250, 240, 230, 220, 210, 200 cycles. 190, 180, 170, 160, 150, 140, 130, 120, 110, 100 cycles, 90, 80, 70, 60, 50, 40, 30, 20, 10 cycles. This has been a test of the Silicon sound system. You may now re-engage all of your bass enhancement devices. इसके अंदर का देखिए, ये जो 6 इंच का ड्राइवर लगा हुआ है, इसका मैग्नेट देखिए कितना ही हैवी मैग्नेट है। देख सकते हैं आप लोग, ये है स्पीकर, और इसके अंदर देखिए ये लकड़ी भी लगी हुई है जिससे एयर लीक ना हो। देखिए आप लोग, अंदर पूरा लगा हुआ है वैसे ही, साइड साइड में यहाँ पर भी वैसे ही लगा हुआ है, यहाँ पर भी वैसे ही लगा हुआ है, और इसकी वजह से साउंड काफ़ी ज़बरदस्त आ रहा है। देखिए ये टॉर्च हमने ऑन कर दी है, देखिए इसका मैग्नेट कितना ही हैवी है, बहुत ही हैवी मैग्नेट है इसका। इसकी वजह से इसकी साउंड काफ़ी अच्छी आ रही है। एक स्पीकर है, मतलब वूफर नहीं बोलेंगे, इसमें ज़्यादा से ज़्यादा वोकल ही आती है। देखिए हमने इसको फिट कर दिया, ये 6 इंच का वूफर है, बट ये थोड़ा भी हिल नहीं रहा है। और फिर ये दिखाते हैं इसका ये मिड, देखिए कितना हैवी इसमें लगा हुआ है। 4 ohms 40 वाट का है, सैमको लिखा हुआ है, बट देखिए ये कितना ही ज़बरदस्त है। देखिए ये
हिल नहीं रहा है, कोई भी स्पीकर मतलब पंच नहीं मार रहा है। लेकिन कितना हैवी मैग्नेट है इसका। और इसको भी हम इसको वैसे ही डाल देते हैं अंदर। उसके बाद ये इसका ट्विटर है, देखिए ट्विटर। यहाँ पर एक कैपेसिटर भी लगा हुआ है। कितने वाट का क्या लगा हुआ है, कितना यूएफ कुछ भी लिखा नहीं है, लेकिन ये इसका नाम यहाँ पे लिखा हुआ है संतोष टेस्टेड। तो ये काफ़ी ज़बरदस्त सा ये 3-वे बॉक्स है और इसका साउंड क्वालिटी बहुत ही ज़्यादा माइंड ब्लोइंग है। देखिए वैसे ही ये भी है। गाइस, आप लोगों को साउंड टेस्ट कैसा लगा ये आप हमें बता सकते हैं। और ये जो देख रहे हैं ये थोड़ा नमी में रखा हुआ था, इसकी वजह से ये ऐसा हो गया है साइड का। बाकी इसका जो ये है, बाकी ये हल्का सा जो है इसका पेपर गड़बड़ हो गया है। बाकी ये पेटी एकदम अभी भी एकदम अच्छी है और काफ़ी ज़्यादा ज़बरदस्त साउंड है इसमें। अगर किसी को मेलोडी साउंड सुनना है, सॉन्ग सुनना है या कुछ वोकल सुनना है तो इसके लिए बेस्ट है। और बाकी इसमें बेस बहुत ही कम है, बेस देखो नहीं है बिल्कुल। ये नहीं कह सकते कि बेस बहुत ज़्यादा अच्छी है, लेकिन बेस नहीं है, बस थोड़ा बहुत बेस है हल्का फुल्का। इसको बेस रिफ्लेक्ट बोल सकते हैं। हल्की जो बेस आती है उसको बेस रिफ्लेक्ट बोलते हैं। वैसी बेस है, बस कुछ खास ज़्यादा खास नहीं है। इसके लिए हमने जो सब वूफर ख़रीदा है 12 इंच का पायनियर वाला, वो लगाएंगे। फिर उसके बाद भी साउंड टेस्ट करेंगे। पायनियर वाला सबवूफर का कैबिनेट बनने हमने दे दिया है, बहुत ही जल्द वो आने वाला है कैबिनेट। तो मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।